إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور حضرات ابھی خطبہ مسنونہ کے بعد سورة الملک کی ایک آیت میں نے آپ کے روبرو تلاوت کی ہے اللہ تبارک و تعالی نے اس آیت میں ارشاد فرمایا کہ اللہ ہی ہے جس نے تمہارے لئے زمین کو ہموار بنایا فَمْشُو فِي مَنَاكِبِهَا لہٰذا زمین کے راستوں میں چلو پھرو وَقُلُو مِن رِزْقِه اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے دیئے ہوئے رزق کی جستجو رکھو اللہ تبارک و تعالیٰ کا دیا ہوا رزق کھاؤ وَإِلَيْهِ النُّشُورِ اور یہ سبق نہ بھولو کہ یہ جستجو ایک دن ختم ہونی ہے یہ دنیا ایک دن ختم ہونی ہے یہ سفر ایک دن ختم ہونا ہے اور اللہ تبارک و تعالیٰ ہی کے جناب میں تم سب کو حاضری دینی ہے حضرات ہماری اور آپ کی زندگی میں بندگی کے بعد سب سے بڑی جستجو ہوتی ہے رزق اور روزی کی رزق اور روزی زندگی کی ایک بنیادی ضرورت ہے نہ صرف انسانوں کی کائنات کے اندر جتنی جاندار مخلوقات پائی جاتی ہیں حیوانات چرن پرن ساری ہی مخلوقات کی ایک اساسی اور بنیادی ضرورت روزی ہے اور رزق ہے آپ دیکھئے ہمارے آگے پیچھے دائیں بائیں جو جستجو نظر آتی ہے جو لوگوں کا چلنا پھرنا نظر آتا ہے جو بھاگ دوڑ نظر آتی ہے جو تگ و دو نظر آتی ہے یہ سب کیا کر رہے ہیں دیکھئے ایک جو آپ کو معلوم ہوگا کہ سارے کے سارے انسان یہ جو سڑکوں پر ہیں یہ جو چوراہوں پر ہیں یہ جو بس اسٹانڈوں میں ہیں جا بجا انسانوں کا یہ ٹھاٹے مارتا ہوا سمندر ان میں سے ہر شخص روزی کی جستجو کر رہا ہے اور رزق کی جستجو کر رہا ہے اس لیے کہ بندگی کے بعد زندگی کا سب سے بڑا مسئلہ زندگی کی بنیادی ضرورت وہ ہماری روزی ہے اور ہمارا رزق ہے اور اس سلسلے میں شریعت ایک بنیادی بات یہ ہم انسانوں کو سمجھاتی ہے کہ یاد رہے رزق کا معاملہ میری اور آپ کی مرضی پر نہیں ہے میں جتنا چاہوں اتنا رزق مجھے مل جائے آپ جتنی روزی چاہیں اتنی روزی آپ کو مل جائے نہیں رزق کا معاملہ یہ مقدر سے تعلق رکھتا ہے اللہ کی مرضی سے تعلق رکھتا ہے اللہ کی مشیت سے تعلق رکھتا ہے تم محنت کرو اس زمین پر کوشش کرو اس زمین پر جستجو کرو اس زمین پر پر محنت اور کوشش کے بعد جتنی روزی ملے وہ رب کی چاہی ہوئی روزی تمہیں ملے گی تمہاری ضرورت سے کم بھی ہو سکتی ہے وہ تمہاری چاہت سے زیادہ بھی ہو سکتی ہے وہ اللہ کی مشیت کے مطابق جو رزق تمہیں مل جائے اس پہ راضی رہنا ہے اور یہ روزی کا معاملہ تمہاری اور ہماری مرضی پر نہیں ہے یہی وجہ ہے شریعت ہم کو یہ سمجھاتی ہے کہ انسان اس دنیا میں آنے سے پہلے اس کا رزق لکھ دیا جاتا ہے ابھی اس نے دنیا میں اس نے قدم رکھا نہیں ہے ابھی دنیا میں وہ آیا نہیں ہے ابھی رحم مادر میں ہے ابھی وہ چار ماہ کے حمل کی شکل میں اپنی ماں کے پیٹ میں موجود ہے
उसी वक्त उसका रिज्क लिख दिया जाता है, फरिश्ते को भेजा जाता है जो अल्लाह के हुक्म से रूह फूंकता है और लिख देता है ये क्या अमल करेगा, कितनी उम्र जिएगा और क्या रिज्क वो खाएगा, बदबख्त होगा कि नेकबख्त होगा। ये सारी बातें उस वक्त इंसान के हक में लिख दी जाती हैं जब अभी वो रहम मादर में सिर्फ और सिर्फ 4 महीनों का बच्चा होता है और फिर जब दुनिया में आ जाता है तो उसके मुकद्दर में जो रिस्क लिखा गया, जो लुक्मे लिखे गए, जो घोंट लिखे गए, जब तक उस लिखे हुए रिस्क का आखिरी दाना भी बाकी है इंसान को मौत नहीं आती, जब तक मुकद्दर का आखिरी खतरा भी बाकी है इंसान को मौत नहीं आती। प्यारे नबी ने फरमाया इन रूह अल कुदस नफस फी रौई अन्नहु लन तमूत नफ्सुन हत्ता तस्तकमिल रिज़्क़हा फत्तकुल्लाह व अजमिलू फित तलब। लोगो, रूहुल अमीन ने, जिब्रील अमीन ने अभी मेरे दिल में ये बात डाली है, इस बात का इल्का किया कि किसी भी शख्स को उस वक्त तक मौत नहीं आएगी जब वो अपने मुकद्दर का रिज्क पूरा पूरा ना खा ले, पूरा पूरा ना पाले, पूरा पूरा ना हासिल कर ले। फत्तकुल्लाह व अजमिलू फित तलब, लिहाजा अल्लाह से डरो और अपने मुकद्दर के रिस्क को हासिल करने के लिए जायज और हलाल रास्ते ढूंढा करो। अहादीस में प्यारे नबी फरमाते हैं कि रोजी इंसान का पीछा करती है, इंसान रोजी का पीछा करता है लेकिन शरीयत का तस्वुर यह है कि इंसान के पीछे से ज्यादा रोजी इंसान का पीछा करती है, रिज्क इंसान का पीछा करता है। प्यारे नबी ने फरमाया इन रिज्क लयतबउ रजुल कमा यतबउ अजलहु, मौत इंसान का जैसे पीछा करती है, जहां लिखी गई है, जिस वक्त लिखी गई है, वो इंसान को वहां और उसी वक्त मिल के रहती है। जैसे मौत इंसान का पीछा करती है, रिस्क भी वैसे ही इंसान का पीछा करता है। जरा सा सोचो हमारे साथ कितने बार ऐसा नहीं होता, आप मार्केट गए, आप जो है गोश्त खरीद लाए, फलां चीजें खरीद लाए, क्यों? कहा कि आज हमारे घर जैद आ रहा है, आपने जैद के लिए मार्केट से सामान खरीदा, जैद के लिए घर में खाना बना आया, लेकिन खरीदा जिसके नाम पे गया सामान, पकाया जिसके नाम पे गया सामान, खाता वो नहीं है, खाता कोई और है। उसके मुकद्दर में वो रोजी ना थी, वो आ ना सका, उसके रास्ते में रुकावट खड़ी हो गई, उसकी जगह कोई दूसरा आ गया। मुकद्दर में वो रोजी जो आपने जैद के नाम से खरीदी, जैद के लिए बनाई, बना खरीदी गई किसी और के लिए, बनाई गई किसी और के लिए, और खाता कोई और है। तो रिज्क इंसान का पीछा करता है जैसे कि मौत इंसान का पीछा करती है। हजरत शरीयत मुतहरा ने रिस्क के सिलसिले में बड़ी वाज़ह और साफ तालीमात हमें दी हैं। हमारी जो ये शब रोज की जस्तजू है रोजी की, रिस्क की मेहनत, इसको कामयाब से कामयाब तर बनाने के लिए, आसान से आसान तर बनाने के लिए और खास तौर पर जायज रास्तों से पाने के लिए, क्या फर्क है जंगल के उस जानवर में जो जुल्म और जबर करके खाता है उसमें और इस इंसान में, अगर वो जायज और नाजायज की तमीज करे। शेर जुल्म करके खाता है, जबर करके खाता है, जबरदस्ती करके खाता है, वो उसके लिए गलत नहीं, इसलिए कि अल्लाह का बनाया हुआ कानून शेर के लिए वही है, वो जुल्म और जबर करके ही खाता है। वो ताकतवर है, वो ज़ईफों और कमजोर जानवरों पर हमला करता है और खाता है, चीरता है, फाड़ता है, क्योंकि अल्लाह का कानून उसके लिए वही है। पर ये इंसान जो अकल रखता है, समझ बूझ रखता है, दानिशमंदी रखता है, जिसे कानून शरीयत दिया गया है, जिसके दरमियान अंबिया और रसूल भेजे गए हैं, जिसके लिए आसमानी किताबें नाजिल हुई हैं, जिसे बताया गया है कि जायज क्या है, नाजायज क्या है, हलाल क्या है, हराम क्या है, जुल्म क्या है, इंसाफ क्या है, ये सारे तकाजे इंसान को बताए गए। अगर इंसान अपनी इस रोजी को हासिल करने में इन बातों का लिहाज ना रखे, हलाल और हराम की तमीज ना रहे, जायज और नाजायज की तमीज न रहे, जुल्म और इंसाफ की तमीज ना करे, तो फिर ये इंसान जानवरों से बदतर होने में कौन शक कर सकता है। इसीलिए याद रखिए शरीयत मुतहरा ने रिस्क के सिलसिले में बड़ी साफ रहनुमाई हमारे सामने पेश की है। जिस रहनुमाई और जिन तालीमात को सामने रखें, रिस्क की जस्तजू आसान होती है, हमारे रिस्क में बरकत आती है। उन्हीं असबाब में से चंद एक असबाब में आज के खिताब में आपके सामने पेश करने जा रहा हूं। सबसे पहली और बुनियादी बात इस सिलसिले में यह है, अल्लाह ताला की शान रज़ाकियत पे ईमान,
अल्लाह की निशान रज़ाकियत में ईमान कि वही रज़ाक है। सारे इंसानों का रिज्क उसी के हाथ में है, सारी मखलूकात का रिज्क उसी के हाथ में है, चरिन परिन हैवानात सबको रोजी देने वाली जात वही है, हुकूमतें नहीं, हुकूमतों के हाथ में कुछ नहीं, इंसानों के हाथ में कुछ नहीं, रिज्क का सारा निजाम, रिज्क का सारा सिस्टम अल्लाह तबारक व तआला का बनाया हुआ है। अल्लाह की शान रज़ाकियत पे हमारा ईमान जितना पुख्ता होगा, रिज्क की जुस्तजू उसी कदर कामयाब होगी। अल्लाह ने कहा وما من دابة في الارض الا على الله رزقها, जमीन पर चलने वाला एक एक चौपाया, जमीन पर जीने वाली एक एक मखलूक, जमीन पर उड़ने वाला एक एक परिंदा, जमीन पे चलने वाला एक एक कीड़ा मकोड़ा, हर एक का रिज्क अल्लाह के जिम्मे है। अल्लाह हर एक की रोजी का जिम्मेदार अल्लाह ताला है, और वो कैसे रोजी देता है? कुर्बान जाइए उसकी शान रज़ाकियत पर, एक चट्टान फोड़ी जाती है हमारी आंखों के सामने, एक चट्टान फोड़ी जाती है, जो चट्टान नहीं मालूम, जो चट्टान नहीं मालूम कितनी सदियों से है, कितने सालों से है, कितनी सदियों का सफर इस चट्टान ने किया होगा, चट्टान फोड़ी जाती है तो हमारी अकल हैरान रह जाती है, उस चट्टान के दरमियान से एक जिंदा मेंढक निकल आता है। सोचो तो सही, इस चट्टान के दरमियान, इस चट्टान के अंदर इस मेंढक को पहुंचाया किस जात ने, इस मेंढक को आज तक पाला किस जात ने, इस चट्टान के दरमियान इस मेंढक को रोजी पहुंचाई किस जात ने? हम देख रहे हैं फूटती है चट्टान, मेंढक निकलता है, मतलब वो खाता रहा है, पीता रहा है, सांस लेता रहा है, ये सब करने वाली जात कौन है? वही जात है अल्लाह तबारक व तआला की, जिसने हर मखलूक और जमीन पर बसने वाले एक एक कीड़े मकोड़े की रोजी का जिम्मा खुद लिया है। वमा मिन दब्बतिन फिल अर्दि इल्ला अलल्लाहि रिज़्क, अल्लाह की शान रज़ाकियत पे हमारा ईमान जितना मजबूत होगा, हम इंसानों से उसी कदर बेनियाज होंगे और हमारी रिज्क की जुस्तजू उसी कदर कामयाब और आसान होगी। इसी तरह से हजरात, रिज्क के सिलसिले में एक बुनियादी बात यह भी है, अल्लाह पर तवक्कुल जिसका हो और तवक्कुल के साथ मेहनत और जुस्तजू, ये दो चीजें जहां जमा हो जाए, आप मेहनत भी कर रहे हैं रोजी के लिए, जुस्तजू भी कर रहे हैं रोजी के लिए, और अल्लाह पर तवक्कुल भी है, आप ये दो चीजें जहां जमा होती हैं, रिस्क का हर बंद दरवाजा हमारे सामने खुल के रहता है। प्यारे नबी ने फरमाया लो अन्नकुम ततवक्कलून अलल्लाह हक तवक्कुले लरज़क़कुम कमा यरज़ुकु अत्तैर तगदु खिमासा व तरूहु बिताना, लोगो अल्लाह पर जैसे तवक्कुल करना चाहिए, जैसे भरोसा करना चाहिए, अगर अल्लाह पर कमा हक हो वैसे तवक्कुल करोगे, भरोसा करोगे, अल्लाह तुम्हें वैसे रोजी देगा जैसे वो परिंदों को रोजी देता है। हर सुबह तुम देखते हो परिंदे खाली पेट अपने घोंसलों से निकलते हैं, और शाम होती है तो हर परिंदा पेट भर के लौटता है, अपनी नहीं अपने चूजों की और अपने बच्चों की गिजा के लेके लौटता है। परिंदा जब निकला था सुबह खाली पेट था, उसे मालूम ना था कि मेरा रिस्क कहाँ है, मेरी रोजी कहाँ है, मेहनत की उसने, कोशिश की उसने, जुस्तजू की उसने, उड़ान भरी उसने, परवाज भरी उसने, ढूंढा उसने, तलाश किया उसने, उस उड़ान के बाद, जुस्तजू से भरी परवाज के बाद उसे उसकी रोजी मिलती है, कोई परिंदा भूखा नहीं लौटता। प्यारे नबी ने फरमाया अगर अल्लाह पर कमा हक हो तुम भी वैसे ही तवक्कुल करोगे तो अल्लाह तुम्हें भी ऐसी रोजी देगा। यहां तवक्कुल का मफहूम समझने की जरूरत है। तवक्कुल ये नहीं मैं सुबह से शाम तक घर में लेटा हुआ हूं, आराम कर रहा हूं, सो रहा हूं, कहूं कि अल्लाह पे मुझे भरोसा है, तवक्कुल है, आसमान से जो है रिज़्क गिरेगा, छत फटेगी और मेरी रोजी मुझ तक आ जाएगी। नहीं, ये अहमकाना तसव्वुर है। ये बेजबान जानवरों को, बेजबान परिंदों को भी मेहनत करना पड़ता है। परिंदे घोंसले में बैठ कर रिज़्क का इंतजार नहीं करते, घोंसले से निकलते हैं और सुबह सवेरे निकलते हैं। रोजी के लिए एक परिंदे को भी मेहनत करनी पड़ती है। अरे ये चूंटियों की मेहनत हमारी आंखों के सामने सुबह शाम हम देखते हैं। कायनात की छोटी छोटी मखलूकात रोजी के लिए कितनी जुस्तजू करती हैं, कितनी मेहनत करती हैं, और तब चलकर उन्हें रोजी मिलती है। हम इंसानों को बगैर मेहनत के कैसे मिल जाएगी? आज हमारे मुआशरे का अलमिया यही है, जो गुर्बत हमारे घरों में है, जो बेरोजगारी हमारे घरों में है, क्या सबब है उसके पीछे? बहुत सारे असबाब हैं, एक अहम तरीन सबब यह है, आराम पसंदी जो मेरे अंदर है,
बेकारी जो मेरे अंदर है, मैं सेहतमंद हूं, तंदुरुस्त हूं, तवाना हूं, मेहनत नहीं करता हूं, काम नहीं करता हूं, काम पे नहीं जाता हूं, मैं सुबह से शाम तक बस चाय के दौर चलेंगे, सिगरेट के दौर चलेंगे, घर में बैठूंगा, दोस्तों की मजलिसों में बैठूंगा, मगर काम पे जाना मुझे नहीं होगा। जिसकी वजह से ये जुल्म हमें देखने को मिलता है कि कितने मर्द जो सेहतमंद हैं, तंदुरुस्त हैं, शर्म आनी चाहिए, उनकी बीवियों को जाके मेहनत करना पड़ता है, उनकी औरतों को जाके मेहनत करना पड़ता है। बेचारी ये औरतें शोहर की ये नाअहली देखकर बच्चों को खिलाना है, हांडी चूल्हे पे चढ़नी है, जाती हैं मेहनत करती हैं। मुजरिम है ऐसा मर्द और जालिम है ऐसा मर्द जो कि अपनी औरतों अपनी सुस्ती और अपने काहिली की वजह से अपनी घर की औरतों को मेहनत के लिए घर से बाहर निकालता है। तो हजरात, रोजी अल्लाह पर तवक्कुल के साथ मेहनत हो, कोशिश हो, जुस्तजू हो, तो रिस्क का हर बंद दरवाजा खुलेगा। शर्त यह है कि जुस्तजू हो। इसी तरह से याद रखिए, रोजी का नमाजों से बड़ा गहरा रिश्ता है। एक है जाहिरी असबाब, हमारी प्लानिंग, हमारी मंसूबाबंदी, हमारी सोच, हमारे ताल्लुकात, हमारा असर और रसूख सब अपनी जगह। ये मानवी असबाब रिस्क के सिलसिले में बड़ा किरदार अदा करते हैं। रोजी का, रिस्क का नमाजों से बड़ा गहरा रिश्ता है। जिस फैमिली के सारे मेंबर्स नमाजी हों, मैं सरपरस्त हूं, मैं नमाजी हूं, मेरी बीवी बेनमाजी है, मेरे बच्चे बेनमाजी है, मुझे उनकी फिक्र नहीं, मैं मुजरिम हूं अल्लाह के पास। जिस फैमिली के सारे मेंबर्स नमाजी हों, अल्लाह ने उस फैमिली के रिस्क का जिम्मा लिया है। सारे फैमिली मेंबर्स नमाजी होने चाहिए। चुनांचे अल्लाह ने सूरह ताहा में फरमाया, वअमुर अहलक बिस्सलाति वस्तबिर अलैहा ला नसअलुक रिज़्क़ा नहनु नरज़ुक। ऐ पैगंबर, अपने सारे फैमिली मेंबर्स को नमाज का हुक्म दीजिए और आप खुद भी नमाज की इबादत पे जम जाइए। हम आपसे रोजी नहीं मांगते हैं, नहनु नरज़ुक, हम आपको रोजी देंगे। अहले इल्म ने, मुफस्सिरीन ने लिखा है, नमाज की तालीम के बाद नहनु नरज़ुक अल्लाह जो फरमा रहा है, इससे मालूम होता है कि नमाज का रोजी से गहरा रिश्ता है। जिस फैमिली के सारे मेंबर्स नमाज के पाबंद हो, वो नमाज उनकी रोजी को आसान से आसान तर करती है। खुसूसन याद रहे नमाज फजर, नमाज फजर से जिनके दिन का आगाज होता है, रोजी उनके लिए आसान होती है। और जिनकी नमाज फजर फौत होती है, रोजी के दरवाजे उन लोगों पे बंद होते हैं। इसीलिए प्यारे नबी ने फजर की दो रकात सुन्नत के बारे में क्या फरमाया है, खैरु मिनत दुनिया वमा फीहा। फजर की ये दो रकात सुन्नतें, ये दुनिया वमा फीहा से बेहतर है। जब सुन्नत का ये मुकाम है, तो फजर की जो दो रकात फर्ज है, उसका क्या मुकाम होगा। तो जिसकी जुस्तजू, जिसकी मेहनत, जिसका दिन फजर से शुरू होता है, सुबह सादिक से शुरू होता है, और फजर की दो रकात से जिसकी सुबह शुरू होती है, उसका दिन बाबरकत होता है, उसकी रोजी बाबरकत होती है। और वैसे भी सुबह का जो वक्त है, बड़ा बाबरकत वक्त है। प्यारे नबी की दुआ है, अबू दाऊद वगैरह में हदीस है, प्यारे नबी ने दुआ की, फरमाया, अल्लाहुम्मा बारिक लि उम्मती फी बुकूरिहा, अल्लाहुम्मा बारिक लि उम्मती फी बुकूरिहा। ऐ अल्लाह, मेरी उम्मत के सुबह के वक्त में बरकत दे दे, मेरी उम्मत की सुबह में बरकत दे दे। सुबह का वक्त बरकत का वक्त होता है, फजर का वक्त बरकत का वक्त होता है। जो लोग इस वक्त मेहनत शुरू करते हैं, उनके हर काम में बरकत होती है, उनकी हर जुस्तजू में बरकत होती है, उनकी हर मेहनत में बरकत होती है। और जो लोग बरकत के इस वक्त को गफलत में गुजारते हैं, बिस्तरों पर गुजारते हैं, उनकी जिंदगी बेबरकत, उनकी जुस्तजू बेबरकत, उनका रिस्क बेबरकत और उनकी रोजी बेबरकत होती है। इसलिए मोहतरम भाइयों, नमाजों की पाबंदी, नमाज तो असल हमारी ड्यूटी है, मकसद वजूद है, मकसद हयात है, मकसद जिंदगी है, और अल्लाह को राजी करने के लिए नमाज पढ़नी है। लेकिन ये अल्लाह का फजल है कि वो नमाज में उखरवी फायदों के साथ साथ उसने हमारे लिए बहुत सारे दुनियावी फायदे भी रखे हैं। इसी तरह से हजरात, रिस्क और रोजी के जो मानवी असबाब शरीयत ने बताए, उसमें से एक है सिला रहमी। जो लोग सिला रहमी का मिजाज रखते हैं, जिनकी जिंदगी में रिश्तेदारी का पासो लिहाज है, जो रिश्तों को निभा के चला करते हैं, वल्ला आप देखो उनकी रोजी में बरकत होती है। जो रिश्तों को तोड़ने वाले, जो रिश्तों को काटने वाले, रिश्तेदारी में नफरत फैलाने वाले, बाद बात पे रिश्तेदारों से कट जाने वाले होते हैं, देखो उन पर रिस्क के दरवाजे बंद होते हैं। जो लोग रिश्तेदार जुल्म करता है, बर्दाश्त करो रिश्तेदार के जुल्म को। रिश्तेदार दुख देता है, बर्दाश्त करो उसके दुख को।
रिश्तेदार तकलीफ दे रहा है, बर्दाश्त करो उसकी तकलीफ को, लेकिन सिला रहमी के तकाजों को नजरअंदाज ना करो, सिला रहमी के तकाजे पूरे करो। देखो कि अल्लाह की नुसरत आपके शामिल हाल कैसी होगी और आपके मामलात कैसे आसान होंगे। प्यारे नबी ने फरमाया, मन अहब अन युबसत लहू फी रिज़्क़िही व युनसअ लहू फी अथरिही फलयसिल रहिमा, जो चाहता है कि उसकी जिंदगी में बरकत हो और उसकी रोजी में बरकत हो, जिंदगी में भी बरकत, उम्र में भी बरकत, हयात में भी बरकत और तादमे हयात रोजी में भी बरकत चाहते हो, फल या सिल रहिमा, ऐसे शख्स को चाहिए कि वो सिला रहमी करे। सिला रहमी रिस्क का बहुत बड़ा दरवाजा है, रिश्तों को निभाना रोजी का बहुत बड़ा दरवाजा है। सिला रहमी के तकाजों को पूरे करो, रिश्तेदारों के जुल्म को बर्दाश्त करो और देखो कि रब्बुल आलमीन की जानिब से रिस्क के कैसे दरवाजे आप पे खुलते हैं। इसी तरह से हजरात, मुआशरे के ज़ईफ, कमजोर, नादार, मुआशरे के ज़ईफों के साथ हुस्न सुलूक करना, भूखे को देखो तो खिलाओ, प्यासा नजर आए तो पिलाने की कोशिश करो, बरहना नजर आए तो उसे पहनाने की कोशिश करो, मजबूर नजर आए तो आगे बढ़ के उसका दस्तों बाजू बनो, यतीम नजर आता है उसका सहारा बनो, कोई बेवा मौजूद है उसे माहाना राशन फराहम करो। जो लोग, वल्ला ये इतना कवी सबब है, ये मुआशरे के ज़ईफ़ और कमजोरों पर एहसान करना, उन्हें खिलाना पिलाना, उनके साथ हमदर्दी और मोहब्बत के चार बोल बोलना, ये रिस्क का बहुत बड़ा दरवाजा है। अबू दाऊद की हदीस, प्यारे नबी ने फरमाया, इन्नमा तुनसरून व तुरज़कून बिज़ुआफाइकुम। कितना बड़ा सबक प्यारे नबी दे रहे हैं। कहा, लोगों याद रखो, अल्लाह जो तुम्हारी मदद करता है, अल्लाह जो तुम्हें रोजी देता है, तुम्हारे ज़ईफों और कमजोरों की वजह से देता है। अल्लाहु अकबर। अल्लाह तुम्हें इसलिए रोजी दे रहा है कि तुम फला यतीम का ख्याल रखते हो, अल्लाह तुम्हें इसलिए नवाज रहा है कि तुम फला बेवा को माहाना राशन देते हो, अल्लाह तुम्हें इसलिए नवाज रहा है कि अपने गरीब रिश्तेदारों का तुम ख्याल रखते हो। मुआशरे के ज़ईफों, कमजोरों, मजबूरों और रिश्तेदारों का जो जितना लिहाज रखेगा, अल्लाह ऐसे बंदे पर रिस्क के उतने ही दरवाजे खोलेगा। क्योंकि अल्लाह का कानून है, कभी वो आपके जरिए से किसी की रोजी पहुंचाता है, आपके जरिए से किसी को रिस्क देता है। अल्लाह आपको जरिया बनाकर कई लोगों को रिस्क देता है, आपको इसलिए देता है कि अल्लाह ताला आपके जरिए से जो है 10 लोगों को खिलाना चाह रहा है। हाँ, देखिए तिर्मिजी की हदीस है, दो भाई थे प्यारे नबी के जमाने में, एक भाई बिजनेस करते थे, दूसरे भाई सुबह से शाम तक तलब इल्म में मशगूल रहते, कमाते नहीं थे। बिजनेस करने वाला भाई वो खर्च किया करता था इस भाई पर जो इल्म हासिल करता था। एक मरतबे बिजनेस करने वाला भाई प्यारे नबी की खिदमत में हाजिर हुआ और उसने शिकायत की अपने उस भाई की जो तलब इल्म में मशगूल रहता। कहा, अल्लाह के नबी, मेहनत पूरी मैं कर रहा हूं और ये मेरा भाई कमाता नहीं है, तलब इल्म में लगा हुआ है। प्यारे नबी ने उस शिकायत करने वाले भाई से कहा, शिकायत कर रहे हो अपने भाई की और ये भूल जाते हो, लअल्ला का तुर्ज़क़ु बिही, अल्लाह उस पर खर्च करने की वजह से तुम्हें रोजी दे रहा है, तुम्हें इसलिए रिस्क मिल रहा है, तुम्हारी तिजारत और कारोबार में इसलिए बरकत हो रही है कि तुम अपने इल्म हासिल करने वाले भाई पे खर्च कर रहे हो, इस वजह से अल्लाह तुम्हें रोजी दे रहा है। तुम्हें तो शुक्रगुजार होना चाहिए अपने उस भाई का और उसी भाई की शिकायत लेकर आए हो। ये कितनी बड़ी बात है, देखिए ना। तो हमेशा ख्याल रखना चाहिए, हमारे इर्द गिर्द रिश्तेदार हो या रिश्ता उनसे हो ना हो, कोई भी मजबूर इंसान है, जरूरत में इंसान है, आप उसकी जरूरत पूरी करो। क्योंकि अल्लाह का कानून है, वल्लाहु फी औन अल्अब्द मा कान अल्अब्द फी औन अखी, कि बंदा जब बंदे की मदद करता है, अल्लाह की मदद उस बंदे के शामिल हाल होती है। इसी तरह से हजरात, और बहुत सारे असबाब हैं, जैसे इस्तगफार है, कसरत इस्तगफार है, दुआओं का सहारा लेना है, रब्बुल आलमीन की बार बार हमद करना और बार बार शुक्रगुजारी करना। शिकायती जबान नहीं, शिकायती जबान अल्लाह को कतअन पसंद नहीं है, शुक्रगुजारी की जबान। आप प्रॉब्लम्स में भी हैं, शिकायत मत करो, जो नेमतें मिली हैं उस पर शुक्रगुजारी करो। अल्लाह का कानून है, लइन शकरतुम लअज़ीदन्नकुम, शुक्रगुजारी करोगे तो मैं तुम्हें और नवाजूंगा। तो कसरत इस्तिग़फ़ार, दुआओं का सहारा, अल्लाह की हमद व सना, रब्बुल आलमीन की शुक्रगुजारी। इसी तरह से कुरान मजीद से पता चलता है, निकाह ये खुद रोजी का बहुत बड़ा दरवाजा है। सूरह नूर में आए थे, देखिए
ان یکونوا فقراء یغنہم اللہ من فضلہ, غربت کی وجہ سے, ناداری کی وجہ سے نکاح کرنے میں تاخیر مت کرو, آگے بڑھو. کیوں؟ اللہ کا وعدہ ہے یہ لڑکا غریب بھی ہو اللہ اپنے فضل سے اسے بے نیاز کرے گا. اسی لیے اہل علم نے ذکر کیا ہے روزی کا ایک بہت بڑا سبب نکاح بھی ہے. کیوں جانتے ہیں؟ نکاح جب ہوا لڑکی بھی غریب اور لڑکا بھی غریب, لیکن آنے والی اولاد مقدر کا رزق لے کے آتی ہے اور اللہ نے اس اولاد کے مقدر میں خزانے لکھ رکھے ہیں. دنیا کے بڑے بڑے امیروں کی تاریخ پڑھ لو, آج بھی جو بڑے بڑے نام ہیں مال و دولت کے حوالے سے ان کی ہسٹری پڑھ لو, ان میں سے بڑی تعداد آپ کو ایسی نظر آئے گی غریب ماں باپ کی اولاد تھے یہ. ان کے ماں باپ, یہ آج بنگلوں میں جینے والے, ان کے ماں باپ, انہوں نے, ان کے ماں باپ نے زندگیاں جھونپڑیوں میں گزاری ہیں. نکاح یہ رزق کا بہت بڑا دروازہ ہے, روزی کا بہت بڑا دروازہ ہے. حضرات, جو اصل پیغام مجھے اس خطبے میں آپ کے سامنے دینا ہے وہ یہ ہے کہ یاد رکھیے اللہ, زندگی امتحان ہے, زندگی ایگزام ہے, اور اللہ جن چیزوں کے ذریعے بندوں کا امتحان لیتا ہے, بندوں کو آزماتا ہے, اس میں ایک بہت بڑا ذریعہ رزق ہے. اللہ روزی کے مسئلے میں انسانوں کو بہت آزماتا ہے, روزی کے مسئلے میں میرا اور آپ کا بڑا امتحان لیتا ہے اللہ تعالیٰ. اور سورۃ الفجر میں اللہ نے اس قانون ابتلا اور اس قانون امتحان کو بیان کیا. اللہ نے کہا فاما الانسان اذا ما ابتلاه ربه فاکرمه ونعمه فیقول ربی اکرمن. انسان کو جب اللہ آزماتا ہے تو کبھی دے کر آزماتا ہے, نوازتا ہے, خوب دیتا ہے. انسان کہتا ہے ربی اکرمن, میرے رب نے مجھے عزت دار بنایا. واما اذا ما ابتلاه, اور کبھی اللہ آزمانے کا یہ انداز اپناتا ہے فقدر علیہ رزق, رزق کے دروازے بند کر دیتا ہے, روزی تنگ کر دیتا ہے, تو فوراً یہ انسان شکوے شکایتیں شروع کر دیتا ہے. فیقول ربی اہانن, اللہ نے مجھے رسوا کر دیا, اللہ نے مجھے بے یار و مددگار چھوڑ دیا. کہا جب نوازا تھا تو تو نے شکر گزاری نہ کی, اور جب امتحان لینے کے لیے میں نے رزق کا دروازہ تجھ پہ بند کیا, تنگ کیا, فوراً شکوے آ گئے تیری زبان میں, میرے رب نے مجھے رسوا کر ڈالا, میرے رب نے مجھے بے یار و مدد گار چھوڑ ڈالا, ربی آہانت. پتا چلا کہ روزی کے مسئلے میں اللہ بندوں کو بہت آزماتا ہے, دے کر بھی آزماتا ہے, لے کر بھی آزماتا ہے. اور مومن کا شیوا کیا ہونا چاہیے؟ جب روزی ملتی ہے اللہ کی شکر گزاری کرتے رہنا چاہیے, اور جو حقوق واجب ہوتے ہیں وہ ادا کرتے رہنا چاہیے, اور جب تنگ دستی آ جائے, رزق کے دروازے بند ہو جائے, محنت اور جستجو جاری رکھے, اللہ سے امید لگائے رکھے, اور جو تکلیفیں رزق کے سلسلے میں آ رہی ہیں اس پہ وہ صبر کرے. اس کے بعد اللہ ایک بہت بڑی حقیقت کہتا ہے, یہ روزی کیوں تنگ ہوتی ہے تم پر, یہ روزی کے دروازے کیوں بند ہوتے ہیں تم پر؟ کلا بلا تکریمون الیتیم, اے انسانوں رزق کے دروازے تم پہ اس لیے بند کرتا ہوں تمہارے گناہوں کی وجہ سے کہ جب میں نے تمہیں نوازا تھا تم نے حقداروں کے حقوق ادا نہ کیے, یتیم پر تم نے کبھی ہمدردی نہ کی, یتیم کو تم نے کبھی ہمدردی کی نظروں سے نہیں دیکھا, یتیم کو کھلایا نہیں, مسکین کو کھلایا نہیں. کلا بلا تکریمون الیتیم ولا تحاضون علی طعام المسکین, جب روزی تھی, جب رزق تھا, تم نے معاشرے کے غریبوں کا خیال نہیں رکھا, معاشرے کے یتیموں کا خیال نہیں رکھا. تمہاری نظروں کے سامنے بیوائیں بھوکی رہی, تمہاری نظروں کے سامنے مجبور تڑپتے رہے, تمہارے دروازے پہ حقدار اپنا حق مانگتے رہے, تم نے حقداروں کو ستایا, تم نے حقداروں پہ ظلم کیے, تم نے مجبوروں کی مجبوری کا خیال نہیں رکھا, اسی سبب تم پر روزی کے دروازے میں بند کرتا ہوں. کلا بلا تکریمون الیتیم ولا تحاضون علی طعام المسکین. حضرات, اس قانون ابتلاء اور آزمائش کو سمجھنے کی ضرورت ہے, اللہ کے اس قانون کو سمجھنے کی ضرورت ہے کہ روزی اور رزق اللہ دیتا بھی ہے اور لیتا بھی ہے, بس ہمیں بہر صورت اپنی جستجو جاری رکھنی ہے. جب وہ دیتا ہے تو یاد رکھ کے ہر حقدار کو اس کا حق پہنچانا ہے. وہ رشتہ دار ہو, وہ کوئی کاریگر ہو, وہ کوئی محنت کرنے والا ہو, جو ہمارے گھر میں محنت کرتا ہو, ہماری دکان میں محنت کرتا ہو, ایک ایک پائی جس کی ہے وہ لوٹانا ہے. حقداروں کو ستائیں گے, ان کا حق دینے کے لیے تڑپائیں گے, تو اللہ رب العالمین بھی کل ہمیں ویسے ہی تڑپائے گا, کل ہم بھی ویسے ہی
नहीं तरसेंगे। इसीलिए तौबा करना चाहिए, अल्लाह की जानिब हम सबको सिद्क दिल से रुजू होना चाहिए। दुआ है रब्बुल इज्जत से परवरदिगार आलम मुझ कहने वाले को और आप सभी सुनने वालों को रिज़्क़ के सिलसिले में रिज़्क़ हलाल की जस्तजू रखने की तौफीक अता फरमाए, और मेहनत और कोशिश के साथ साथ रोजी और रिज़्क़ के जो मानवी असबाब अल्लाह ने बताए हैं वो मानवी असबाब पर ईमान लाने, उन मानवी असबाब पर यकीन रखने की तौफीक और सआदत अल्लाह हम सबको नसीब फरमाए। अल्लाहुम्मा आमीन। बारकल्लाहु लना व लकुम फिल कुरआनिल अज़ीम व नफ़अना व इय्याकुम बिमा फीही मिनल आयाति वज़्ज़िक्रिल हकीम। इन्नहु तआला जवादुन करीम, मलिकुम बर्रुर रऊफुर रहीम, रब्बुन हलीम।